क्या आपको पता है, चमगादड़ उल्टे लटकते हैं क्योंकि वो उड़ने से पहले जमीन से उड़ान नहीं भर सकते। चमगादड़ एक समूह में अपनी गुफा से बाहर निकलते हैं जैसे ही सूर्य अस्त होता है और रात के अंधेरे में उड़ान भरते हैं। उनकी आवाजें गूंजती हैं और उड़ान में जाने के लिए वे रात के अंधेरे में घूमते हैं जहां वे अपने शिकार की तलाश करते हैं। उनकी तेजी और कौशल के साथ वे अपनी सावधानी से शिकार करते हैं, रात की चुप्पी में अपने लक्ष्य को पकड़ते हैं।